होता है वो एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो चलो स्ट्रीट फूड का जर्नी शुरू किया जाए। तो मैंने फर्स्ट फूड आइटम लिया छोले भटूरे, जिसका प्राइस था 30 रुपए। दूसरा मैंने लिया मसाला बटर अनियन डोसा 95 रुपीज का, जो कि सच बताऊं गजब ही लग रहा था यार। तीसरा मैंने लिया 20 वाला लाहौरी जीरा, हाय हाय मच नीडेड। फिर मैंने लिया ये घी वाला लिट्टी चोखा 40 रुपए का, जिसका टेस्ट नेक्स्ट लेवल था यार। अब नेक्स्ट लिया ये ह्यूज पनीर रोल फॉर 70 रुपीज, जिसमें बिल्कुल भी मजा नहीं आया यार। फिर ये मंचूरियन चाउमीन 100 रुपए का, जेन्युइनली स्पीकिंग जिसका टेस्ट इतना भी कुछ खास नहीं था यार। बस अब माइंड में ये थॉट चल रहा था कि इसके बाद पता नहीं और कितना आइटम बाकी है। नेक्स्ट है ये बड़ा सा लस्सी का ग्लास 90 रुपए का, जो मेरा वन ऑफ द फेवरेट है हमारे शहर में। बाप रे बाप, पेट भरने के बाद भी और 115 रुपए बाकी है, तो इसीलिए मैंने 60 रुपए का बिरयानी ले लिया।